भाई साहब दिल्ली में रह के यहाँ के पकोड़े नहीं खाए तो कहीं और के पकोड़े नहीं खाए, क्योंकि यहाँ आपको देखने को मिलेगा दिल्ली का सबसे बड़ा पकोड़ा सल्ला आलू का पकोड़ा। उसी के साथ आपको देखने को मिलेंगे 18 से 20 तरीके के पकोड़े। मिर्ची, प्लेन आलू, बैगन, गोभी, प्याज, मूंग की दाल का है, उड़द की दाल का है, कमल ककड़ी होता है भे वाला, पालक का, सरला आलू, दाल बड़ा, सोयाबीन का, करेला, ये आपके 18 किस्म के। और यहाँ के पकोड़े खाने लोग बड़ी दूर दूर से आते हैं। शाम को तो भाई साहब पैर रखने की जगह नहीं मिलती। और जितने फेमस यहाँ के पकोड़े हैं उससे ज्यादा फेमस है इनकी धनिया पुदीने और पकोड़े की चटनी। जी हाँ, ये चटनी में पकोड़े डाल के देते हैं जो कि भाई साहब इतनी स्वादिष्ट है कि लोग नंबर लगा के बैठ जाते हैं। बाकी यहाँ की हमारी पकोड़े की प्लेट जिसका स्वाद तो भाई साहब लाजवाब था। बाकी आप कमेंट में बताना आपने यहाँ के पकोड़े खाए हैं कि नहीं। बाकी खाने के लिए आना होगा पकोड़े की दुकान इन करोल बाग।